Everyone, welcome back to my channel. Today is 7th January and today is first day of proper snowfall of the season in Boston. So अभी मैं सॉरी गाइज, मैं न्यू ईयर का वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मेरे को कोविड हो गया। न्यूयॉर्क गया था तो मैं और क्वारंटाइन में था। तो टुडे आई एम कम्प्लीटली फाइन, थैंक यू। ठीक हो गए तो वी आर प्लानिंग टू गो आउटसाइड बिकॉज कुछ अच्छा स्नो गिर चुका है जैसे कि आप लोग ने देख लिया अभी। सो लेट्स एंजॉय द वेदर। सो लेट्स गो, देखते हैं। कुछ अच्छा खासा स्नोफॉल हुआ है, 7 इंच स्नो जमा हुआ है। लेट्स गो एंड एंजॉय। बस अभी शूज़ पहनना है, बाकी सब तो रेडी है। तो आई एम ऑल सेट, लेट्स गो। यू एक्साइटेड फॉर स्नो? चलो करते हैं अभी मस्ती। तो काफ़ी स्नो गिर चुका है यहाँ पे। ग्लव्स पहनने का टाइम आ गया है। दादाजी हंस रहे। गाड़ी का हालत हो गया है स्नो में। अभी इसको पूरा साफ करना पड़ेगा। मतलब ये कम से कम 7 इंच स्नो है। और बहुत काम है ना। का ग्राउंड क्लियरेंस इतना होके भी ये दरवाजा घुस ही रहा है बर्फ। मजा आ गया, थोड़ा ड्रिल किया। देखते हैं कैमरी का क्या हाल है। पहली बार मैं ऐसी भी चला रहा हूँ। कैसे लग रहा है आपको? बहुत मजा आ रहा है। ऐसा लगता है सामने माउंट एवरेस्ट गिर गया। तो कुछ अलग ही हो गया इसका। तो अभी हम लोग आए हॉट चॉकलेट पीने। वन ऑफ द फेमस हॉट चॉकलेट बॉस्टन में। इधर मिलता है एले बर्डिक और न्यूबेरी स्ट्रीट पे। बहुत स्लश हो गया है यहाँ पे। The best hot chocolate places in the town. It's very quality, worth the price. या अभी हम लोग ने थोड़ा ठंडा करने रखा है उसको इधर। स्नो है, थोड़ा मस्ती भी कर ही लेते हैं। इधर कोई पूरा सफ़ेद है, इधर कोई डिस्टर्ब नहीं किया है। और ये गाड़ी या ब्रो, एक्चुअली ड्रोन उड़ा सकते थे हम लोग।
मजा आ गया मजा. Thank you for watching and happy new year. Take care. Take care and be safe. Peace. Bye bye.